नहीं भाई एक वीडियो लेके आ गया हाँ। राम राम सारे ना बुलट आ गया है। नीचे का माहौल देखो। मैनुअल लगा जा रहा है सुरेंद्र मिस्त्री टाइल वाला जो 500 रुपये चार्ज करा है एक मैनुअल लगाने के। आप बताओ कमेंट करके भाई मैनुअल टाइल वाला लगा कर या प्लम्बर लगा रहे या फिर चिनाई वाला मिस्त्री लगा कर है। कमेंट में बताइयो भाई वो किसके अंडर में आवा है। टाइल वाला तो कह भाई माँ में लगाओगे तो 500 रुपये चार्ज है एक मैनुअल लगाने का, या वो 2x2 का हो या वो फुट बाई फुट का हो, काय बाई काय का हो। 500 रुपये चार्ज लेंगे सेटिंग करने के। तो कमेंट में बताएं भाई ये मैनुअल कौन लगाया कर। धन्यवाद।